चालाक बंदर का ख्वाब था कि वो जंगल के तमाम जानवरों को शिकस्त दे, मगर वो कभी सांप नहीं मार पाया। एक दिन इसने एक बेचने वाले से पानी का बर्तन खरीदा ताकि पानी में शिकार को देख सके। जब वो पानी देखने गया तो इसे एक अमरूद का दरख्त मिला, मगर अमरूदों में पानी नहीं था। दोबारा देखने पर इसे एक बड़ा परिंदा नजर आया जो पानी पी रहा था। चालाक बंदर ने परिंदे को पकड़कर इसका सारा रस निचोड़ दिया और बर्तन भर दिया। अगले दिन जब वो आया तो दरख्त कबूतरों से भरा हुआ था जो इसके रास्ते की रुकावट बन गए। बंदर का ख्वाब टूट गया और गुस्से में आकर इसने कबूतरों को बहुत बुरा भला कहा। यूं चालाकी के बावजूद इसका मंसूबा नाकाम हो गया और इसका ख्वाब अधूरा रह गया।